छाती में जमा बलगम, सर्दी, खांसी और जुकाम से राहत पाने के लिए एक सरल और असरदार उपाय है यह नुस्खा। इसके लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा गुड़ डालकर अच्छे से मिला लें। अब इसमें एक छोटा चम्मच हरी इलायची का पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच अदरक का पाउडर डालें। इस मिश्रण को धीमी आंच पर 5 मिनट तक पकाएं जब तक यह गाढ़ा ना हो जाए। अब इसे एक बर्तन में निकाल लें। रोज सुबह और शाम इसके 1 से 2 चम्मच गर्म पानी में डालकर सेवन करें। एक दिन के नियमित उपयोग से ही आपको छाती में जमा बलगम, खांसी, सर्दी और जुकाम में तुरंत आराम मिलेगा और आपकी सारी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। छाती में जमा